जंगल में टहलते समय अचानक एक खतरनाक किंग कोबरा आप पर हमला कर देता है, लेकिन डरिए मत, आपका वफादार पिटबुल आपके साथ है। क्या पिटबुल आपको इस खतरनाक सांप से बचा पाएगा? उससे पहले जिन्हें पिटबुल पसंद हैं, वो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। देखिए, यह लड़ाई एक घने जंगल में हो रही है, इसलिए पिटबुल के पास सांप से बचने और हमला करने के लिए पर्याप्त जगह होगी। पिटबुल अपने 330 PSI के शक्तिशाली जबड़े से कोबरा के टुकड़े टुकड़े कर सकता है, लेकिन अगर किंग कोबरा पिटबुल को काट ले तो क्या होगा? नीचे कमेंट